नमस्कार भाई दोस्तों आपको सबसे बड़ी हैरानी होगी कि ये गोबर खारिया कैसे सुधर गया उससे भी बड़ी हैरानी होगी आपको कि यह पंजाब के अंदर कैसे क्या हो गया कभी आपने सोचा कि पंजाब के अंदर भी ऐसा हो सकता है कभी नहीं सोचा होगा किसी ने नहीं सोचा होगा हमने खुद ने नहीं सोचा था कि भी पंजाब के अंदर अचानक से ऐसा बदलाव आएगा बदलाव की लहर पहले भी आई थी पंजाब के अंदर पंजाब है ना पंजाब एक ऐसा स्टेट है जो कि मतलब जो काम करता है ना ठोक के करता है ठोक के करता ठोक बजा के करता है सबको पता है अमृतपाल सिंह खालसा बहार आने वाला है बाहर आने वाला है सबकी नजर उसके ऊपर है सबकी नजर तो छोड़ो आप जो अपने आप को बोलते हैं ना हम पंजाब ही ते पंजाब ही तेसी वो भी अमृतपाल सिंह का विरोध करने लगे विरोध करने लगे चाहे कोई, कोई साइकिल चोर हो चाहे कोई डोलर चोर हो चाहे कोई मतलब के कैसा भी चोर हो सभी चोर, चोर बिल से निकल के बाहर आने लगे अमृतपाल सिंह कैसे क्या करेगा ये करेगा वो करेगा वो छोड़ो आप उसको छोड़ो आप एक बहुत बड़ा क्या बताए उसको यार कि मतलब कि हम बोलना नहीं चाहते हम बोलना नहीं चाहते उसको लेकिन वो एक बहुत बड़ा दुष्ट बोल सकते हम क्योंकि कमी बोलना गलत हो जाता है दुष्ट इंसान जो कि सिखों को पानी पी पी के गाड़िया देता है पानी पी पी के गाड़िया देता है वो सिखों की तारीफ करने लगे तो समझ जाओ कि मामला गड़बड़ है मामला सबसे बड़ा गड़बड़ है उसके बाद जो पंजाब के अंदर हुआ उसको काला दिवस क्यों बोलने जा रहा है कोई ये नहीं कि दस साल पहले बीस साल पहले हुआ अभी दो दिन पहले हुआ है पंजाब के अंदर दो दिन पहले हुआ है उसको काला दिवस घोषित किया जा रहा है जो दो दिन पहले पंजाब के अंदर उसको काला दिवस घोषित किया जा रहा है आप लोगों को ना अपनी आंख नाक कान सब कुछ खुला रखना पड़ेगा तब आपकी समझ में आएगा सब कुछ तब समझ में आएगा ऐसे समझ में नहीं आएगा लगा ले दीपक फौजी ने कुछ बोल दिया या किसी और ने भाई कोई लखा आके बोल देगा या बाबा रधा राज सिंह बोल देंगे बाबा कुलविंदर बोल देंगे ये बातें नहीं लेकिन आपको अब है ना समझना पड़ेगा और संभलना पड़ेगा सबसे बड़ी बात है संभलना पड़ेगा सबसे पहले तो आपको जो ये आपका सो कॉल्ड लिंडू है सो कॉल्ड लिंडू में इसलिए बोलता हूं क्योंकि ये है ही लिंडू इससे ज्यादा कुछ नहीं है ये एक लिंडू है ना बड़ी तारीफ कर रहा है शिक्खों की और कुछ सिख भाई मेरे पास इसका वीडियो भेज रहे हैं ये देखो गोबर खारिया सिखों की तारीफ कर रहा है अरे भाई तारीफ तो कर रहा है ये तो कैसी तारीफ कर रहा है ये पहले आपको ये समझना पड़ेगा सुनो आप पहले पिटे हैं राइट और चाइनीज बिल्कुल रज के पीटे गए लाठियों से अच्छे तरीके से फिर वो भाग गए आपने देखा तो जब किसी ने वीडियो सोशल मीडिया पर डाला तो नीचे एक पाकिस्तानी उनकी आदत है हर चीज में कूद रहे रहेगी तो कूद गया देखे आप जहां भी भेजते हो सिखों को भेजते हो लड़ने के लिए हम भेजते हैं सिख हम शान है हमारी सिख सिख भाई हमारी शान है अगर आपने ना सुना हो ना तो इस वीडियो को रिपीट करके सुनना सिख भाईजान बोल रहे ये सिख भाईजान हमारी जान है नंबर एक बात पाकिस्तान किससे बनाया था बंगाल से और पंजाब से ज्यादातर हिस्सा पंजाब का था वहां पे ज्यादातर हिस्सा पंजाब का था वहां पे ये बात आपको समझनी पड़ेगी ये ऐसे लोग होते हैं जो आपको भड़काते हैं भड़काते हैं आपको कि आप पाकिस्तान के खिलाफ भड़क जाओ देश हरियाणा के अंदर कि भाई एस सी हमारी रक्षा करेंगे जाट हमारे को दबा रहे हैं ये कर रहे हैं कौन कर रहे हैं ये काम ये काम वो कर रहे हैं जो मंत्र मार के और विरोधियों को अंधा कर देते थे उनको खत्म कर देते थे वो लोग कर रहे हैं काम अपने चंगू मंगू भाई इन्हीं को चंगू मंगू बोलता हूं मैं अगर आपको ना समझ में आया हो ना तो फिर बोलता हूं मैं

ये बोल रहा है शिख हमेशा देश की रक्षा करते आए हैं सिखों ने हमेशा पंजाब देश की संयुक्त पंजाब देश की खालसा राज की रक्षा की थी खालसा राज की रक्षा की थी सिखों ने हमेशा ये बोला सिख हमेशा देश यह बोल रहा है मुगलों से करते आए हैं अंग्रेजों से करते आए हैं अब ढकड़ो तुम दो सौ साल गुलाम रहे थे दो साल गुलाम रहे थे तुम और सिख सिर्फ सो साल गुलाम रहे थे तो सिखों ने अपना नारा बुलंद कर दिया जो बोले सोनिहाल सतरिया काल और दबा के दिया नारा और अंग्रेजों को खदेड़ के बगा के दिखा दिया बगा के दिखा दिया और तुम्हारी तो आदत है रहने की तुम्हारी आदत है गुलामी में रहने की लेकिन सिख वो वो ब्लड डीएनए जो कभी गुलामी पसंद नहीं करता पसंद नहीं करता क्योंकि खालसा ऐसे नहीं सजाया गया था खालसा राज करने के लिए सजाया गया था दशमेश पिता गुरु गोविंद सिंह महाराज ने जो खालसा सजाया था ना वो राज करने के लिए सजाया गया था लेकिन तुम्हारे जैसे चिंटुओं की बातों में आके कुछ सिख

सोलह तारीख आ रही है ना दो तो तीन दिन में तो वो भी एक हमारे सिख थे हमारे सीनियर थे उनको भेजा था तो ऐसी बात नहीं है तो आपको आप सिख एक दिखाई देगा जो पहले नंबर एक बात इसने बोला कि भाई जब पाकिस्तान वालों को सरेंडर किया गया था वो फोटो आपको दिखा देंगे हम वो फोटो है वहां पे मैं गया हुआ हूं मेरी यूनिट के बंदे थे सब कुछ वही था वहां पे इसने बोला कि सिक्खों ने सरेंडर करवाया गया था वो फोटो संसद जी से, से, से क्यों हटाया गया है कोई जवाब खबर वो फोटो संसद भवन से क्यों हटाया गया और वहां पे फोटो लगा दिया महाभारत काल का क्यों है तेरे पास कोई जवाब सवाल कर सकता है सरकार से नहीं कर सकता जो बांग्लादेश को अलग किया गया था जो पाकिस्तान के बानवे हजार सैनिकों का सरेंडर करवाया गया था कहाँ गए वो फोटो कहाँ गए वो फोटो उन फोटो को हटा दिया गया उन फोटो को हटा दिया गया और तुम्हारे माँ कर, पलाना डमकाना उनके फोटो लगा दिए गए यो हलुमान यो फलाना मान यो मान उनके फोटो लगा दिए तुम्हारे उनके फोटो लगा दिए क्यों क्यों लगाए गए करेगा सवाल सरकार से उन सिखों का फोटो कहाँ गया जिन्होंने बानवे हजार पाकिस्तानी सैनिकों को बंदी बनाया था जिन्होंने पाकिस्तान को तोड़ के बांग्लादेश बनाया था वो सिख कहां है याद आए मे दाहबेग साहब साहब एक साहब थे वो जिनको कि उनके बच्चों को उनकी डेड बॉडी नहीं दी गई थी अंतिम संस्कार के लिए वो थे साहबेग साहब बकवास करते बैठ के बस सोशल मीडिया के ऊपर बकवास करते नहीं ये है वो सिख ये कर देंगे सिख वो क्यों करेंगे सिख सिख अपने देश, देश की रक्षा करेंगे अपने देश पंजाब की रक्षा करेंगे क्यों करें भाई तुम्हारी रक्षा क्यों करें तुम्हारे धर्म की रक्षा एहसान फरामोश फरामोश लोगो तुम्हारे लिए सिख गुरुओं ने अपना शीश कटा दिया सिख फिर भी खालिस्तानी सिख फिर भी खालिस्तानी सिख फिर भी आतंकवादी सिख फिर भी जराम पेशा कौम कब तक चलेगा ये कब तक चलेगा ये इस सवाल का जवाब चाहिए हमारे को ये कब तक चलेगा कभी सोचे आप लोगों ने ये लोग दो मीठी मीठी बातें करते हो और आप इनकी बातों के अंदर आ जाते हो आप इनकी बातों में आ जाते हो इन बातों से बाहर निकलो और भी बहुत कुछ है जो आपको सबूतों के साथ बताया जाएगा आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में आप उन्हें राय रखना जा रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत वीडियो को ज्यादा शेयर चैनल को तो सब्सक्राइब और आइकन को जरूरत बना दोस्तों ऑफिशियल दीपक ओफिशल दीपक्यूब चैनल बात आकर सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह